तू बैक कर ना। रास्ता बंद है आगे, उस रोड में हम लोग नहीं जा पाएंगे। मत करो मत करो। हटिया फेंक लो। तू बैक कर ना। रास्ता बंद है आगे, उस रोड में हम लोग नहीं जा पाएंगे। आजा आजा आजा, ऐसे लेके ऐसे काट ले आ, सीधा ले आ, सीधा। आजा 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 आजा, आने दे, पूरा आने दे, एकदम आने दे, कोई दिक्कत नहीं, स्लिप होगी, आने दे। हाँ काट ले काट ले काट ले, काट काट, और जान दे, थोड़ा और जान दे, हो गया। थोड़ा और इस, या रिस्क लग रहा हो तो थोड़ा सा आगे ले, और फुल काट, और जाने दे जाने दे जाने दे। आने दो, और आने दो, और आने दो, और आने दो, सीधा आने दो। हाँ आने दो, आने दो। हाँ अब काटो, हाँ जाने दो, और थोड़ा चले जाने दो। क्या ऊपर नहीं जा पाएगी गाड़ी? तो खड़े हैं ना अपना आजाद भाई जो खड़े ना उस तरफ लगाना। बहुत ठंड है यार, रास्ता भी बंद है।